आई एम सॉरी, तुम्हें बुरा लग रहा होगा, पर जिंदगी भर रोने से अच्छा है अभी रो लो। अगर हमारी शादी भी हुई तो हम खुश नहीं रह पाएंगे, क्योंकि मैं बेबी के बिना खुश नहीं रह सकता। उससे मिले बिना वो हर जगह मेरे साथ है, मेरे दिमाग में, मेरी हर चीज में। देखो, तुम्हें प्रपोज करने के लिए भी मैंने उसकी पसंद की शर्ट पहनी हुई है। मैं उससे बहुत प्यार करता हूं। आई एम सॉरी श्रावणी।